الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام فيها والنخل ذات الأكمام، والحب العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منه اللؤلؤ والمرجان،
الشام فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. चार में से समाप्त फरमाइएगा, इधर जो हैं वो नबी के घराने वाले हैं, इधर जो हैं वो नबी के घराने वाले हैं, मुकाबले में कलेजा चबाने वाले हैं। इधर जो हैं वो नबी के घराने वाले हैं, मुकाबले में कलेजा चबाने वाले हैं। तो सहाबी कैसे अलैहिस्सलाम बनते हैं, सहाबी कैसे अलैहिस्सलाम बनते हैं, हुसैन हुर को बना के दिखाने वाले हैं, हुसैन हुर को बना के दिखाने वाले हैं। सहाबी कैसे अलैहिस्सलाम बनते हैं, हुसैन हुर को बना के दिखाने वाले हैं। और ये भी चार मिसरे समाज फरमाइए कि हुर ने सोचा जानिबे शब्बीर जाना चाहिए, हुर ने सोचा जानिबे शब्बीर जाना चाहिए, जी के सब मरते हैं मुझको मर के जीना चाहिए। हुर ने सोचा जानिबे शब्बीर जाना चाहिए, जी के सब मरते हैं मुझको मर के जीना चाहिए। तो करबला में हुर से हुरे कह रही थी बार बार, करबला में हुर से हुरे कह रही थी बार बार, मिल गया रूमारे जहरा और तुझे क्या चाहिए। करबला में हुर से हुरे कह रही थी बार बार, मिल गया रूमारे जहरा और तुझे क्या चाहिए। चार मिसरे और समाज फरमाए इंशाल्लाह, उसके बाद खतीब आपके हवाले इंशाल्लाह, जनाब कासिम साहब का सलाम पेश करेंगे आप हजरात के सामने। चार मिसरे खतीब के इस्तकबाल में कि हम हुसैन वाले हैं हर अदा निराली है, हम हुसैन वाले हैं हर अदा निराली है, हम हुसैन वाले हैं हर अदा निराली है, या अली मदद कह के हर बला को टाली है। हम हुसैन वाले हैं, हम हुसैन वाले हैं हर अदा निराली है, या अली मदद कह के हर बला को टाली है। तो कान खोल कर सुन लो ए यजीद की नस्लो, हर बला तुम्हारी है करबला हमारी है। कान खोल कर सुन लो ए यजीद की नस्लो, हर बला तुम्हारी है करबला हमारी है। इन्हीं अशआर के साथ मैं गुजार हूँ हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आले जनाब मौलाना सैयद साखिर अब्बास ज़ैदी साहब के खिदमत में कि तशरीफ ले आए और अपने बयान से सामईन के कुलूब को मुनव्वर फरमाए। आप हज़रात एक बावा से बुलंद सलावात से इस्तकबाल फरमाएं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तकबीर अल्लाह अकबर। रिसालात या रसूल अल्लाह। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وبتدى بالصقور ميدان عرضه الصلاة والسلام وتحية والإكرام
مولانا بمولى الثقلين جد الحسنين ابي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتقبين ولعنة الله على اعدائهم اجمعين اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين صلاة محمد اللهم صل على محمد وآل محمد برادران محترم وعزیزان و دوستان مسلسل اس ماہ اعظم میں آپ مجلسوں کو سماعت فرما رہے ہیں اور مختلف موضوعات پر علماء کرام کے بیان کو سن رہے ہیں کہیں پر حسین کا تذکرہ ہو رہا ہے کہیں پر مقاصد حسین کا تذکرہ ہو رہا ہے کہیں پر فضائل مولا کائنات کو بیان کیا جا رہا ہے لیکن عزیزان گرامی آج چار محرم الحرام ہے اور یہ تواریخ ہمارے اور آپ کے ہاں اصحاب کرام سے منسوب ہیں لہذا دل یہ چاہتا ہے کہ اصحاب امام حسین علیہ السلام کی کچھ فضیلت کو بیان کیا جائے ان کے مقام اور ان کے منزلت کو بیان کیا جائے لہذا دو تین جملے اس کے بعد انشاءاللہ اپنے موضوع پر بیان ہوگا عزیزان گرامی آپ یہ دیکھیں کہ آخر اصحاب امام حسین علیہ السلام کی کیا منزلت تھی کہ امام حسین علیہ السلام جن کے بارے میں یہ فرما رہے ہیں کہ اللہم انی لا اعلم اصحابا اوفا ولا خیرا من اصحابی کہ پروردگار میں نے اپنے اصحاب کے سوا وفادار اور بہتر صحابی نہیں دیکھے آخر اصحاب امام حسین علیہ السلام کی منزلت کیا تھی یہ کہا جاتا ہے کہ جتنے بھی صحابی ہیں چاہے اصحاب نبی ہوں یا اصحاب امام حسین ہوں سب کا مقام سب کی منزل برابر ہے سب اپنے مقام میں یکساں ہیں لیکن عزیزان گرامی امام حسین علیہ السلام کا یہ ارشاد کہ جیسے صحابی مجھے ملے ہیں نہ میرے بابا کو ملے ہیں نہ میرے نانا کو ملے ہیں نہ میرے بھیا حسن کو ملے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے جو اصحاب تھے ان میں کچھ فضیلتیں پائی جاتی تھی لہذا آئیے دیکھتے ہیں کہ اصحاب نبی اور اصحاب حسین میں فرق کیا تھا قرآن مجید میں ارشاد ہو رہا ہے کہ تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض کہ ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت بخشی اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے بھی انبیاء ہیں وہ نبوت و رسالت کے لحاظ سے تو برابر ہیں مگر مقام و منزلت کے لحاظ سے یکساں نہیں ہیں اس کے بعد آیت کہتی ہے کہ منہم من کلم اللہ ان میں سے بعض انبیاء وہ ہیں کہ جن سے پروردگار عالم نے کلام کیا ہے ورفع بعضهم درجات اور بعض انبیاء وہ ہیں جن کے درجات کو پروردگار عالم نے بلند کیا ہے وآتینا عیسیٰ ابن مریم البینات اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو کھلی ہوئی نشانیاں عطا کی ہیں وآیدناہ بروح القدس اور ہم نے روح القدس کے ذریعے سے ان کی تائید کروائی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نبی کلیم اللہ ہے کوئی نبی خلیل اللہ ہے کوئی نبی روح اللہ ہے ہر نبی مقام و منزلت کے لحاظ سے یکساں نہیں ہے تو عزیزان گرامی پروردگار یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت بخشی اس کا مطلب یہ ہے کہ مقام و منزلت کے لحاظ سے تمام انبیاء برابر نہیں ہیں تو جب تمام انبیاء برابر نہیں ہیں تو تمام اصحاب برابر کیسے ہو سکتے ہیں جب تمام انبیاء برابر نہیں ہیں تو
तो तमाम अस्हाब बराबर कैसे हो सकते हैं? तो आइए हम तकाबुल करते हैं अस्हाबे नबी का और अस्हाबे इमाम हुसैन का, इसलिए कि तकाबुल करना कोई ऐब नहीं है। कुरान खुद कह रहा है कि हमने बाज़ रसूलों को बाज़ रसूलों पर कर दिया। लेकिन अज़ीज़ाने ग्रामी, इससे पहले एक चीज अर्ज करना चलूं कि तकाबुल के लिए जो सबसे जरूरी चीज होती है वो होती है तनासुब। अगर दो शय के दरमियान आप तकाबुल कर रहे हैं तो उन दो शय के दरमियान तनासुब पाया जाना चाहिए, बगैर तनासुब के तकाबुल नहीं हो सकता। अजीजाने, हमारे यहाँ ये बहस होती है कि आया नमाज अफजल है या हुसैन अफजल है, और ये कहते हैं कि हुसैन अफजल है। दलील क्या देते हैं? दलील ये देते हैं कि हुसैन ने नमाज को बचाया है, लिहाजा हुसैन अफजल है, नमाज की कोई जरूरत नहीं है। अजीजाने ग्रामी, यहाँ पर तकाबुल मुमकिन ही नहीं, इसलिए कि इनके दरमियान तनासुब नहीं पाया जाता। क्यों? इसलिए कि नमाज है अमल, हुसैन है आमिल। नमाज का तकाबुल हुसैन से नहीं हो सकता। नमाज का आपको तकाबुल करना है तो ज़कात से करना होगा, नमाज का तकाबुल होगा तो हज से होगा। इसी तरह से अगर हुसैन का तकाबुल करना है तो अंबिया से करो, नबुवत का तकाबुल इमामत से होगा। तो ये बात वाज़ेह हो गई कि तकाबुल के लिए तनासुब जरूरी है। जहां तनासुब ना हो वहां तकाबुल नहीं हो सकता। तो मैं अस्हाबे हुसैन का तकाबुल उन अस्हाबे नबी से कैसे करूं जिन्होंने नबी को छोड़कर राहे अनारत त्याग कर ली। उन अस्हाबे नबी का तकाबुल अस्हाबे हुसैन से कैसे करूं जिन्होंने नबी को छोड़कर राहे अनारत त्याग कर ली। तो तकाबुल के लिए जो सबसे जरूरी चीज है वो होती है बराबरी। इसका मतलब यह है कि किरदार का तकाबुल किरदार से होगा, रफ्तार का तकाबुल रफ्तार से होगा, गुफ्तार का तकाबुल गुफ्तार से होगा, किसी खतीब का तकाबुल खतीब से होगा, शायर का तकाबुल शायर से होगा, आलिम का तकाबुल आलिम से होगा, डॉक्टर का तकाबुल डॉक्टर से होगा, इंजीनियर का तकाबुल इंजीनियर से होगा। डॉक्टर का तकाबुल इंजीनियर से नहीं हो सकता, खतीब का तकाबुल शायर से नहीं हो सकता, आलिम का तकाबुल जाहिल से नहीं हो सकता। तो अजीजाने ग्रामी, मैं अस्हाबे नबी में साद इब्ने वकास का तकाबुल अस्हाबे हुसैन से कैसे करूं, समरा बिन जुंदब का तकाबुल अस्हाबे हुसैन से कैसे करूं, अब्दुल रहमान बिन औफ का तकाबुल अस्हाबे हुसैन से कैसे करूं। अजीजाने ग्रामी, तकाबुल होगा अस्हाबे नबी में और अस्हाबे हुसैन में, लेकिन अबू दर गफारी का तकाबुल और इब्ने यजीद रिहाई से होगा, मिकदार का तकाबुल मगर मिकदार का तकाबुल होगा, बिलाल का तकाबुल होगा, अबू दर गफारी का तकाबुल होगा और सलमान का तकाबुल होगा। क्यों? इसलिए कि ये नबी के वो असहाब हैं कि जिन्होंने इस्लाम को बढ़ाने के लिए, इस्लाम की नशर व इशाअत के लिए तकलीफें बर्दाश्त की हैं, सऊबतें बर्दाश्त की हैं। इसी तरह से असहाब हुसैन ने भी अपनी जानों का नजराना पेश किया है इस्लाम को बचाने में। अजीजाने ग्रामी, तवज्जो फरमाइएगा, जिस तरह रसूल इस्लाम ने अपने असहाब के लिए यह फरमाया था कि जन्नत मुश्ताक है सलमान की, मिकदाद की, अबू जर की, तो अजीजाने ग्रामी वहां पर असहाबे नबी के लिए जन्नत मुश्ताक थी। मोहम्मद मौजूद थे, हसनैन मौजूद थे, फातिमा मौजूद थी, रसूल मौजूद थे। अजीजाने ग्रामी, करबला में भी हुसैन ने दो उंगलियों के दरमियान अपने असहाब को जन्नत का मुशाहिदा करवाया, देखो तुम्हारा ये मुकाम है, देखो तुम्हारा ये मुकाम है, देखो तुम्हारा ये मुकाम है। लेकिन अजीजाने ग्रामी, दोनों में बड़ा फर्क है। असहाबे नबी की सिर्फ जन्नत मुश्ताकी, रसूल मौजूद थे, हसनैन मौजूद थे, फातिमा मौजूद थी, हसन मौजूद थे, लेकिन अजीजाने ग्रामी असहाबे हुसैन की सिर्फ जन्नत मुश्ताक नहीं है, मोहम्मद भी मुश्ताक है, फातिमा भी मुश्ताक है, हसन भी मुश्ताक है। असहाबे हुसैन की सिर्फ जन्नत मुश्ताक नहीं है, बल्कि अली भी मुश्ताक है, मोहम्मद भी मुश्ताक है,
हसन भी मुश्ताक है। और अजीजाने ग्रामी, इसी तरह से अगर आप देखें कि अस्हाबे नबी ने अगर जंग के मैदान में अव्वले वक्त नमाज पढ़ी है तो अस्हाबे हुसैन ने भी अव्वले वक्त नमाज अदा की है। लेकिन अजीजाने ग्रामी, अस्हाबे नबी ने जब अव्वले वक्त नमाज पढ़ी है तो जंग को रुकवा दिया जाता था, उसके बाद नमाज को अदा किया जाता था। लेकिन अस्हाबे हुसैन ने तीरों की छांव में नमाज पढ़ी है, दोनों में बड़ा फर्क है। खुदे हुए मैदान में नमाज को अदा करना और होता है, तीरों की बारिश में नमाज को अदा करना और होता है। तो अजीजाने ग्रामी, बात को ज्यादा तुलानी ना करते हुए अपने मौजू पर आते हैं कि ये फजाइल हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अस्हाब के। इसीलिए हुसैन ने ये फरमाया था कि जैसे सहाबी मुझे मिले हैं, ना मेरे बाबा को मिले हैं, ना मेरे नाना को मिले हैं, ना मेरे भैया हसन को मिले। एक सलात पर मोहम्मद वाले अजीजाने ग्रामी, जिस आयत करीमा की तिलावत आपके सामने पेश की, उसने परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है कि वजह अल्लाहुम अइमा, कि हमने उन्हें इमाम करार दिया। व औहैना इलैहिम फ़ैलल खैरात, और हमने उनके दरमियान और हमने उनकी जानिब अच्छे कामों की वही की। अकामत सलात व इताअत ज़कात, नमाज कायम करने की और ज़कात अदा करने की। व कानू लना आबिदीन, और वो हमारे इबादत गुजार बंदों में से थे। अज़ीज़ाने ग्रामी, आप गौर करें कि परवरदिगार आलम ने भी कुरान मजीद में जिस मकाम पर भी जिस नबी के लिए यह बयान किया है कि हमने आपको इमाम बनाया, वहां पर सराहतन इस बात को बता दिया कि देखो इसकी जिम्मेदारी, इस मनसब पर फाइज करने की जिम्मेदारी हमारे ऊपर है। तुम्हारा हक हासिल नहीं है कि तुम अपनी जानिब से किसी को पेशवा बना लो, किसी को अपना रहबर बना लो। जैसा कि जनाब इब्राहिम के लिए परवरदिगार ने इरशाद फरमाया कि इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, हम आपको लोगों का इमाम बना रहे हैं। इसी तरह से इस आये करीमा भी परवरदिगार फरमा रहा है वजह अल्लाहुम अइमा, कि हमने उन्हें इमाम करार दिया। तो अजीजाने ग्रामी, परवरदिगार आलम ने इमाम को मुंतकिल किया अपनी जानिब से। अब हमें देखना यह है कि इमाम की जिम्मेदारी क्या है, फरीजे इमामत है क्या, आया इमाम इस कायनात में हमारी हिदायत करने के लिए आए हैं क्या, सिर्फ अम्र बिल मारूफ करने के लिए आए हैं, नहीं अनिल मुनकर करने के लिए आए हैं, अहकामे हलाल और अहकामे हराम को बयान करने के लिए आए हैं, हमें जन्नत तक पहुंचाने के लिए आए हैं। बिल्कुल अज़ाने ग्रामी, ये सब चीजें हैं, लेकिन इन सब से बुलंदतर एक मकाम है, वो मकाम है जन्नत के खालिक से मुलाकात करवाना, उसकी मार्फत हासिल करवाना। तो अज़ाने ग्रामी, हमें इस मंजिल तक पहुंचना है कि हम अल्लाह की मार्फत हासिल करें, अपने परवरदिगार से मुलाकात कर सकें। तो हमें ऐसे रहबर की तलाश करना पड़ेगी जो हमें इस मंजिल तक, इस मकसद तक पहुंचा सके। और बारहा हमारे आइम्मा ने यह फरमाया कि अपने लिए रहबर तलाश करो कि जो तुम्हें परवरदिगार से मुलाकात करवा सके, परवरदिगार की मार्फत करवा सके। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम अबू हमजा से फरमाते हैं कि अरे अबू हमजा, जब तुम चंद फरसकों का फासला तय करते हो तो उसके लिए किसी रहबर को तलाश करते हो। अगर तुम उस रास्ते से नाआशना होते हो तो अपने लिए रहबर को तलाश करते हो। अब वो रहबर किसी भी सूरत में हो, कोई सैयारा हो जो आपको उस मकाम तक पहुंचाए, या आप गूगल मैप के जरिए से पहुंचे, या कोई शख्स हो जो आपको उस मंजिल तक, उस मकसद तक पहुंचाए। तो इमाम मोहम्मद बाकिर फरमाते हैं कि ए अबू हमजा, जब तुम चंद फरसकों के फासले के लिए रहबर का तलाश करते हो तो तुम आसमान के रास्तों से ज्यादा अझल हो। तो अपने लिए किसी रहबर को नहीं, क्यों नहीं ढूंढते जो तुम्हें आसमानों की सैर कराए। आसमानों की सैर कराने का मतलब ये नहीं है कि सितारों की सैर कराए, सातों आसमानों की सैर कराए, नहीं, बल्कि उस मकाम तक, उस मंजिले मेराज तक तुमको लेकर जाए जहां पर जिब्राइल रुक जाते हैं लेकिन मोहम्मद अरबी आगे बढ़ जाते हैं। तो अजीजाने ग्रामी, हमें ऐसे रहबर को तलाश करना पड़ेगा जो हमें इस मंजिल तक, इस मकसद तक पहुंचा दे। लेकिन रहबर को तलाश करने के बाद जो सबसे जरूरी चीज है वो ये है कि अगर हम किसी की पैरवी करते हैं,
तो हमें उस पर अमल करना पड़ेगा। हमें ये देखना होगा कि वो क्या कह रहा है, हम ये नहीं देखेंगे कि हम क्या चाहते हैं। यानी इंसान को अपने आप को इमाम के हवाले करना पड़ेगा। इसीलिए हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया था कि इन्नल्लाह तबारक व तआला मा खलकल इबाद इल्ला लियारफू, कि परवरदिगार आलम ने अपने बंदों को खल्क नहीं किया मगर ये कि उसकी मार्फत हासिल करें। फ़ाइज़ा अरफू हो अबदू, लिहाजा जब मार्फत हासिल कर लेते हैं तब वो इबादत करते हैं। एक शख्स ने खड़े होकर सवाल किया, बे अभी अंत व उम्मी, मौला मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाए, मौला ये बताइए फमा मार्फतुल्लाह, अल्लाह की मार्फत है क्या? इमाम फरमाते हैं कि मारिफतु अहले कुल्ले ज़मानिन इमामहुम, कि अल्लाह की मार्फत यह है कि इंसान अपने जमाने के इमाम को पहचान ले। सवाल करने वाला सवाल ये कह रहा है कि मौला ये बताइए कि अल्लाह की मार्फत क्या है, इमाम कह रहे हैं कि अपने जमाने के इमाम का पहचान लेना। इसका मतलब यह है कि अल्लाह की मार्फत इमाम की मार्फत है, क्यों? इसलिए कि इमाम ही वो है जो आपको कमा हकों परवरदिगार की शिनाख्त करवा सकते हैं, उसकी मार्फत हासिल करवा सकते हैं। इसीलिए हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने यह इरशाद फरमाया कि अंतुम ला तकूनु सालिहीन, कि तुम नेक हो ही नहीं सकते, हत्ता तारिफू, जब तक कि तुम मार्फत हासिल न कर लो, वला तारिफू हत्ता तुसद्दकू, और तुम मार्फत हासिल ही नहीं कर सकते जब तक कि तुम तस्दीक न कर लो, वला तुसद्दकू हत्ता तुसल्लिमू, और तुम तस्दीक भी नहीं कर सकते जब तक कि तुम अपने आप को तस्लीम न कर दो। इसका मतलब यह है कि पहली चीज है अव्वलुल इल्म मारिफतुल जब्बार, पहली चीज है अल्लाह की मार्फत, वह आखिर हूँ अत्तफ़ीज़ इलैह, और आखिरी चीज क्या है, अपने आप को खुदा के सुपुर्द कर देना, यानी इमाम के सुपुर्द कर देना, यानी अपने आप को इमाम के हवाले कर देना, अपने आप को इमाम के सामने तस्लीम कर देना। तस्लीम करने का मतलब क्या है अजीजाने ग्रामी, हमारे उलमा ने इसकी बहुत अच्छी मिसाल दी है कि अगर हम और आप इंडिया से या पाकिस्तान से यहाँ आना चाहें तो हम सबसे पहले एयरपोर्ट पर आएंगे, उसके बाद जो जरूरियात है उसका पूरा करने के बाद जब हम प्लेन में बैठ जाएंगे तो अब हमें क्या करना है, तो कहा यह जाएगा अब आपको कुछ नहीं करना है, आपने अपने आप को यहां तक पहुंचा दिया है, अब जिम्मेदारी ये हमारी है कि हम आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाएं, आपके मकसद तक पहुंचाएं। अच्छा, जब हमारा दिल चाहे, जहां हमारा दिल चाहे हम वहां बैठ सकते हैं, कहा नहीं, आपकी सीट वो है, आप वहां पर जाएं, आप अपनी मर्जी से कहीं बैठ नहीं सकते। अच्छा, जब हमारा दिल करे तब हम खड़े हो सकते हैं, कहा नहीं, आपको सीट बेल्ट बांधना पड़ेगी, आपको हमारे रूल फॉलो करना पड़ेंगे, क्यों? इसलिए कि आपने अपने आप को हमारे हवाले किया है, तो आपको दो चीज करना पड़ेगी, आपने अपने आप को तस्लीम किया है, हम आपको आपके मकसद तक पहुंचाएंगे। इसी तरह से अजीजाने ग्रामी, जब कोई इंसान अपने आप को इमाम के हवाले करेगा तो वहां पर भी दो चीजें हैं, आप अपने आप को इमाम के हवाले कीजिए, इमाम आपको आपके मकसद तक पहुंचाएंगे। लेकिन अजीजाने ग्रामी, तस्लीम का मतलब क्या है? तस्लीम का मतलब यह है कि ये ना देखो तुम क्या चाहते हो, ये देखो कि इमाम क्या चाह रहे हैं। जब इस तरीके से कोई इंसान अपने आप को इमाम के सामने तस्लीम कर देता है तो उसे मुस्लिम कहते हैं, और क्या कहना उस जात का जो नाम के एक मिजाज में मुस्लिम हो, किरदार के भी एतबार से। जब इंसान इस तरीके से अपने आप को तस्लीम कर देता है तो उसे मुस्लिम कहा जाता है, और क्या कहना उस जात का जो नाम के भी एतबार से मुस्लिम हो और किरदार के भी एतबार से मुस्लिम हो। तो अजीजाने ग्रामी, अगर हमें खुदा की मार्फत हासिल करना है, उस तक पहुंचना है, तो हमें अपने आप को इमाम के हवाले करना पड़ेगा, क्यों? इसलिए कि इमाम ही वो है जो आपको आपके मकसद तक पहुंचा सकते हैं। इसलिए कि जब इंसान किसी शय को ईजाद करता है तो उसका ईजाद करने वाला और वो शख्स जो उस शय को बनते हुए देख रहा है, वही शख्स उस चीज के बारे में जानता है। अजीजाने ग्रामी, हमें खुदा तक पहुंचना है, हमें आसमान की राहों को तय करना है,
लिहाजा हमको उस मकसद तक वही पहुंचा सकता है जिसका यह दावा हो कि हम जमीन से ज्यादा आसमान के रास्तों को जानते हैं, जिसके सामने ये कायनात खल्क हुई हो। उसूले काफी में एक रिवायत है, रावी है मोहम्मद बिन सिनान, हजरत इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की खिदमत में आता है, अर्ज करता है मौला इमाम के मकाम मंजिलत के बारे में सवाल करता है और दीगर अहकाम दीन के बारे में सवाल करता है, तो इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि या मोहम्मद इन्नल्लाह तबारक व तआला लम यज़ल मुनफरदन बिवहदानियतिही, कि परवरदिगार अपनी वहदानियत में मुनफरिद है, यानी ना उसकी जात में कोई शरीक है ना उसके अफ़आल में कोई शरीक है। उसके बाद इमाम फरमाते हैं सुम्म खलका मुहम्मदन व अलीयन व फातिमा, अजीज ने तवज्जो फरमाइएगा, इमाम फरमा रहे हैं कि जब खिलकत का मरहला आया तो खलका मुहम्मदन अलीयन व फातिमा, परवरदिगार ने मोहम्मद को खल्क किया, अली को खल्क किया, फातिमा को खल्क किया, सुम्म मकसु अल्फदारिन, फिर ये 1000 जमाने तक अल्लाह के हुजूर रहे और उसकी इबादत में मशगूल रहे, सुम्म खलका जमी अल अशिया, फिर परवरदिगार आलम ने तमाम अशिया को खल्क किया। इसका मतलब यह है कि परवरदिगार आलम ने जब इन तीन को खल्क किया, यानी मोहम्मद को, अली को और फातिमा को खल्क किया, उस वक्त किसी शय का वजूद नहीं था। इमाम फरमा रहे हैं सुम्म मकसु अल्फदारिन, ये 1000 जमाने तक परवरदिगार के हुजूर मौजूद रहे और उसकी इबादत में मशगूल रहे। अजीजाने ग्रामी, आप हमें ये बताइए कि जब हम और आप जमाने का तायुन करते हैं तो किस तरीके से करते हैं? हम और आप जब जमाने का तायुन करते हैं तो या तो गुरुबे आफ्ताब के जरिए करते हैं, या तुलुबे आफ्ताब के जरिए करते हैं, या लैलो नहार के जरिए करते हैं। इमाम फरमा रहे हैं कि जब परवरदिगार ने इन तीन को खल्क किया उस वक्त कोई शय मौजूद न थी, न सूरज था, न चांद था, न लैल थी, न नहार थी। उसके बाद इमाम कहते हैं कि 1000 जमाने तक ये परवरदिगार के हुजूर मौजूद रहे। तो अजीजाने ग्रामी, हमें ये कैसे अंदाजा हो कि कितनी मुद्दत तक ये परवरदिगार के हुजूर मौजूद रहे? तो इस बारे में हम अंदाजा नहीं लगा सकते, इसलिए कि जमाने का तायुन करने वाली कोई शय मौजूद नहीं थी। तो इस बारे में या तो अल्लाह जानता है, या रसूल जानते हैं, या अहले बैत अतहार जानते हैं। क्यों? इसलिए कि हमारे जहनों में इतनी सलाहियत नहीं है कि हम बगैर इन मखलूकात के, बगैर चांद के, बगैर सूरज के, बगैर लैल नहार के जमाने का तायुन कर सके। तो अजीजाने ग्रामी, जब हम इन मखलूकात के बगैर जमाने का तायुन नहीं कर सकते, तो जिनके सदके में जमाना खल हुआ है उनके बगैर हम खालिक जमान तक नहीं पहुंचे, तो जिनके सदके में ये जमाना खल हुआ है हम उनके बगैर खालिक जमान तक कैसे पहुंच सकते हैं? तो अजीजाने ग्रामी, उसके बाद रिवायत आगे बढ़ती है। इमाम फरमाते हैं कि जब परवरदिगार आलम ने तमाम अशिया को खल्क कर दिया तो इन तमाम अशिया को इनके हुजूर पेश किया, जिसने इनको कबूल कर लिया वो अफजल हो गया। उसके बाद रिवायत के जुमले हैं कि इमाम फरमाते हैं कौम, यानी मोहम्मद, अली और फातिमा, तो जो फरमाइएगा जाने ग्राम, इमाम फरमाते हैं कौम यानी मोहम्मद, अली और फातिमा, युहिल्लूना मा यशाउन, ये जिस चीज को चाहते हैं हलाल करते हैं, वही हर्रमूना मा यशाउन, और ये जिस चीज को चाहते हैं हराम करते हैं। अजीजाने ग्रामी, दो चीजें होती हैं, एक चीज होती है हलाल को बयान करना और हराम को बयान करना, और एक चीज होती है हलाल करना और हराम करना। इमाम ये नहीं फरमा रहे हैं कि ये हलाल को बयान करते हैं, ये हराम को बयान करते हैं, नहीं, बल्कि युहिल्लूना मा यशाउन, ये जिस चीज को चाहते हैं हलाल करते हैं, वही हर्रमूना मा यशाउन, और जिस चीज को चाहते हैं हराम करते हैं। अब जहनों में सवाल उठने लगे, लेकिन हमारे इमाम है जो किसी साहिल को कभी तशना नहीं छोड़ते, लिहाजा इमाम ने फौरन फरमाया वलै यशाउ
और ये हरगिज ऐसा नहीं करते इल्ला यशाअल्लाह, जब तक के उसमें खुदा की मर्जी शामिल नहीं होती है। इसका मतलब यह है कि जब ये किसी चीज को हलाल करते हैं तो उसमें मर्जी खुदा शामिल होती है, जब जिस किसी चीज को हराम करते हैं तो उसमें खुदा की मर्जी शामिल होती है। यानी अगर ये किसी चीज को हलाल करते तो उसमें खुदा की मर्जी, अगर ये किसी चीज को हराम करते तो उसमें खुदा की मर्जी। किसी को ये हक हासिल नहीं है कि इनके हलाल को हराम और इनके हराम को हलाल कर दे। लेकिन अगर कोई जाहिल बरसरे इख्तदार आने के बाद इनके हलाल को हराम और इनके हलाल करदा को हराम कर देता है तो वो इनकी मुखालफत नहीं कर रहा बल्कि वो मर्जी खुदा की मुखालफत कर रहा है। और अल्लाह की मुखालफत करने वाला बेवकूफ कौन होता है फारूक? कि जो अल्लाह की मुखालफत करे वो बेवकूफ तो हो सकता है, फारूक नहीं हो सकता। क्यों? इसलिए कि फारूक उसे कहते हैं जो हक़ बातिल में तमीज पैदा कर सके, जो सही और गलत में तमीज पैदा कर सके। लिहाजा इन्हें फारूक कहने का हक हासिल नहीं है। तो अज़ीज़ाने ग्रामी बयान ये था कि हमें अगर उस मंजिल तक पहुंचना है, उस मकसद तक पहुंचना है, तो हमें ऐसो का सहारा लेना पड़ेगा जो हमें उस मंजिल उस मकसद तक पहुंचा दे। लेकिन इस मकसद तक पहुंचने के लिए हमें अपने आप को इमाम के हवाले करना पड़ेगा, इमाम के सामने तस्लीम करना पड़ेगा। और जब कोई इंसान इस तरीके से इमाम को अपने हवाले कर दे, इमाम के हवाले कर देता है, तो अगर इमाम ये कह दे कि इस जलते हुए तनूर में कूद जाओ तो फौरन कूद जाएगा। जब इस तरीके से इंसान इमाम की मार्फत हासिल कर लेता है तो अगर उसके सर पर मौत भी हो तब भी अगर इमाम ये कह रहा है चिरागों को बुल करके कि जिसको जानना हो चले जाए, जन्नत की जिम्मेदारी हमारे ऊपर है, तो हर सहाबी ये कहता हुआ नजर आया मान फली गया हुसैन, ए हुसैन हम आपको छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। यहाँ तक क्या साहब के जुमले हैं कि ए हुसैन अगर हमें ये मालूम हो जाए कि हमें कत्ल किया जाएगा फिर हमें जिंदा किया जाएगा, फिर हमें कत्ल किया जाएगा और हमें जला दिया जाएगा और हमारी राख को उड़ा दिया जाएगा, और इस फेल को अगर 70 मर्तबा भी हमारे साथ किया जाए तो मान फली गया हुसैन, ए हुसैन हम आपको कभी छोड़कर नहीं जाएंगे। हाजिजों आज 4 मुहर्रमुल हराम हो गई, हुसैन अपना मुख्तसर सा काफिला लेकर करबला के मैदान में आ चुके हैं। बीवी हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, अस्हाब हैं, अंसार हैं, हुसैन का छोटा सा काफिला है जो करबला के मैदान में आ चुका है। लेकिन मद्दे मुकाबिल लश्कर उम्र साथ में रफ्ता रफ्ता इजाफा हो रहा है, रफ्ता रफ्ता उनकी तादाद बढ़ रही है, लेकिन हुसैन का कोई नासिर है न मददगार। हाजिजों ये तसव्वुर करने वाली बात है कि आखिर क्या वजह थी कि नबी का नवासा हुसैन, अरे जिस रसूल जो हुसैन के गले को बोसा दिया करते थे उस गले पर खंजर चलाया जा रहा है, आखिर क्या वजह हो गई थी कि जिस सीने को रसूल बोसा दिया करते थे उस सीने पर घोड़े दौड़ाए जा रहे हैं? हाजिजों आखिर क्या वजह हो गई थी कि जिस रसूल को ये बर्दाश्त न था कि हुसैन का लिबास काक आलूदा हो उस हुसैन को काक और खून में गलता किया जा रहा है? हाजिजों खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गम सैयदुल शुहदा के, कि जिस रसूल को ये बर्दाश्त न था कि हुसैन कभी गिरिया करे, अजीजों वो हुसैन करबला के मैदान में मुतअद्दिद मकामात पर गिरिया करता हुआ नजर आया है। उनमें से एक मरहला वो है कि जब हुसैन का कड़ियल जवान बर्ची खाकर जीन से जमीन पर आया है ना तो आवाज देता है ए बाबा आप पर मेरा आखिरी सलाम हो। हुसैन ने कड़ियल जवान की आवाज को सुना, मख्तल का रुख किया। रिवायत के जुमले हैं कि जब हुसैन
अकबर के करीब पहुंचते हैं ना तो अकबर की एड़िया है जो जमीन करबला पर अकबर रगड़ रहे हैं, हाथों को जमीन करबला पर मसल रहे हैं। हुसैन दो जानू होकर जमीन करबला पर बैठ गए, अकबर के सीने पर हाथ रखा, बर्ची के जख्म को महसूस किया। रिवायत कहती है अब जैसे ही हुसैन ने अकबर की बर्ची को निकाला, बर्ची के निकलते ही अकबर की रूह परवास की, फबकाब कान शदीदा, हुसैन ने शदीद क्रिया किया। अदरकमल जहरा, हाँ अजीजो, उनमें से एक पहली मरहला ये था। दूसरा मरहला वो था कि जब हरम की आस सकीना का चचा अब्बास जब अपने शानों को कटाकर जीन से जमीन पर आया है ना तो आवाज दी, आका आका गुलाम का आखिरी सलाम कबूल कीजिए। एक मर्तबा हुसैन ने आवाज दी, या अखी इन कसरा जहरी, ऐ अब्बास तुम्हारे मरने से हुसैन की कमर टूट गई। हुसैन ने मख्तल का रुख किया, भाई की आवाज पर लबैक कहते हुए अब्बास के करीब पहुंचे। क्या देखते हैं कि एक आंख में तीर लगा हुआ है, एक आंख में अब्बास का खून भरा हुआ है। अब्बास के सर को हुसैन ने अपने जानों पर रखा। एक मर्तबा अब्बास हाथों को जोड़ते हैं, आका ऐ आका ये गुलाम कभी आपको जहमत न देता, अगर अब्बास के हाथ मौजूद होते, ऐ आका चाहता ये हूँ कि आखिरी बार आपकी जियारत कर लूं, मगर ये आंखों में खून जमा हुआ है। आका बस इतना कर दीजिए कि इस खून को साफ कर दीजिए ताकि मैं आखिरी बार आपकी जियारत कर सकूँ। एक मर्तबा हुसैन ने अब्बास की आंखों से खून को साफ किया, अब्बास ने हजरत की निगाहों से हुसैन के चेहरे को देखा, अश्क जारी हुए। एक मर्तबा हुसैन दिलासा देते हैं, अब्बास ऐ अब्बास के लिए मत करो, अभी साथी एक कौसर तुम्हें सैलाब करेंगे, नाना रसूल खुदा तुम्हें सैलाब करेंगे। लेकिन आजीजो अब्बास के आंसू कह रहे थे, आका आका मुझे रोना इस बात का नहीं है, मुझे रोना इस बात पर आ रहा है कि जब मैं जमीन तीन से जमीन पर आया तो मेरा सर आपके जानू पर आए, मगर आसरे आशूर जब आप तीन से जमीन पर आएंगे तो आपका सर कौन अपने जानू पर रखेगा। एक मरहला और था, वो मरहला कौन सा है, जब हुसैन ने अपने भतीजे कासिम को तैयार किया, हसन के लाल को तैयार किया। अब कासिम है कैमे से बरामद होते हैं, हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है कि मैंने देखा खरजल गुलाम के एक पर्सन कैमे हुसैनी से बरामद हुआ, उसका चेहरा कैसे था, कहता है कशब कतिल कमर, कासिम का चेहरा इस तरीके से था जैसे चौदहवीं रात का चांद चमकता है। अजीजों जरा तसव्वुर कीजिए, जब रावी की नजरों में कासिम का चेहरा ऐसा था तो हुसैन की नजरों में कासिम का चेहरा कैसा होगा। हाँ अजीजों, कासिम मैदान में गए जिहाद किया, और जब जीन से जमीन पर आए तो आवाज दी, चचा चचा मदद को आइए। हुसैन ने भतीजे की आवाज पर लबैक कहा, मैदान की तरफ पहुंचे। लेकिन अजीजो जब हुसैन कासिम के लाशे पर पहुंचे हैं तो कासिम इस दुनिया में मौजूद नहीं है, कासिम के लाश के टुकड़े हो चुके हैं। रिवायत कहती है फबका बुकान शदीदा, हुसैन ने शदीद गिरिया किया कि ऐ कासिम अपने चचा को माफ कर देना, तूने अपने चचा को मदद के लिए बुलाया लेकिन चचा तेरा चचा उस वक्त पहुंचा जब तेरी कोई मदद न कर सका। आजीजो अजीजो मदद जहरा, आजीजो बस एक मरहला और है उसके बाद आपकी रहमत तमाम। वो मरहला कौन सा था, जब सब शहीद हो चुके हैं, हुसैन एक नन्ही सी लाश को लेकर अपनी अबा के दामन में छुपाकर कयाम हुसैनी के करीब आते हैं, सात मर्तबा आगे बढ़ते हैं, सात मर्तबा पीछे हटते हैं, सब आप इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़म बिक़ज़ाइही व तस्लीम लिअम्रे। हुसैन दर खैमा पर आए, एक बच्ची आगे बढ़ती है, अबा के दामन को थामती है, बाबा बाबा फसगर को पानी पिला लाए, मैं प्यासी रह गई। एक मर्तबा हुसैन ने अबा के दामन को हटाया, असगर का गला तीन बाल का तीर, अजीजों माने मंजर देखा, एक मर्तबा तीर को देखती है, एक मर्तबा अली असगर के गले को देखती है, आवाज दिया बुनैया
अब इस लोगों को नहर, ऐ मेरे अपने बच्चे, क्या तेरे जैसे बच्चे भी नहर किए जाते हैं। आजीजो उसके बाद रिवायत कहती है कि हुसैन ने अपने नौनिहाल के लाशे को लिया और पुश्ते खैमा पर आते हैं। आजीजो बजाकर जुमला के पुश्ते खैमा पर आते हैं, नन्नी से कब्र को खोदते हैं, असगर के लाश को लहर में लिटा दिया। अब रिवायत कहती है कि हुसैन पैरों की जारिब से अली असगर के लाशे पर खाद डालना शुरू करते हैं, लेकिन एक मंजर वो आता है कि हुसैन के हाथ रुक जाते हैं। क्यों? इसलिए कि जब हुसैन एक मर्तबा असगर के चेहरे को देखते हैं, एक मर्तबा जल्दी हुए खाके करबला को देखते हैं, अब हुसैन से रहा न गया। रवायत के जुमले है, हुसैन ने अपने चेहरे को फेरा और उस वक्त अपने शियों को याद करके फरमाते हैं, शियति लैतकुम फी यौमे आशूरा जमीअन तंजुरूनी कैफा अस्तस्कीन तिफली फाअबौ अन यरहमूनी, ऐ शियो काश तुम करबला में होते तो देखते मैंने कैसे अपने बच्चे के लिए पानी का मुतालबा किया, लेकिन अशिया ने मुझ पर रहम किया।